चीता के बॉम्बे से आया हूँ जी। और मुझे खांसी का प्रॉब्लम था, मेरी खांसी अच्छी होती ही नहीं थी। मैं अपने डॉक्टर साहब के पास इधर आया हूँ, ठीक है। और तो मेरी खांसी मतलब बिल्कुल ठीक हो गई है और मुझे बहुत ही आराम मिल गया है खांसी के अंदर। और अभी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत बेटर लग रहा है। और मेरी वाइफ को भी तकलीफ थी, उनको भी मैंने लेकर आया, तो मुझे जब फ़र्क लगा तो मैं मेरी वाइफ को भी ट्रीटमेंट कराया, तो उनको भी बहुत ही अच्छा लगा और बहुत ही फ़र्क पड़ा, यानी उनकी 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 तबीयत के लिए भी, ठीक है। और मैं यहाँ पर समझो एक साल से आ रहा हूँ, ठीक है। और मुझे खांसी का भी एकदम बिल्कुल 1 साल से मुझे एकदम आराम मिला है और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पर आके, ठीक है। मैं अपने चिता कैंप में एक लेडी डॉक्टर है, सीमा पांडे, उनके तरफ से मुझे पता चला ये क्लिनिक का, तो मैं उनके ज़रिए से यहाँ पर आया हूँ और मुझे यहाँ पर आने के बाद बहुत अच्छा लगा। मेरा नाम खुशनुमा, मैं चिता कैंप से आई हूँ। मुझे सीमा पांडे मैडम ने मुझे भेजा यहाँ पर क्लिनिक में। हाँ। तो मुझे बहुत सारी तकलीफ थी, डैंड्रफ, उंगलियों में तकलीफ थी, जॉइंट में सब दर्द होता था, इधर सब दर्द करता था। तो मैंने फिर मेडिसिन ली तो मुझे बहुत आराम मिला। अभी मुझे फ़र्क पड़ रहा है, 1 साल से आ रही हूँ मैं, तो मुझे आराम है, बहुत आराम है। अभी तकलीफ की तरह काम है और अच्छा लग रहा है, पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर है।